নমস্কার নিউজ ভ্যান গার্ডের পর্দায় সকলকে স্বাগত এই মুহূর্তে আপনাদের সাথে আমি রয়েশ্রী শতাব্দী চোখ রাখবো আজকের গুরুত্বপূর্ণ খবরাখবরে সকাল থেকেই চলছে টিআইএসএফ এর পথ অবরোধ এবং এই পথ অবরোধ চলছে ককবরফ ভাষা লিপি বিতর্কের জেরে যাকে কেন্দ্র করে বলা যায় যে রাজ্যের বিভিন্ন জায়গায় জায়গায় পথ অবরোধ লক্ষ্য করা গেছে পাশাপাশি এই এবার যে খবর আসছে এই নিরীক্ষে যে কেন্দ্র এবং রাজ্য সরকারের হাই অথরিটির সঙ্গে বার্তালাপ চলেছে এবং কেন্দ্র ও রাজ্য সরকারের হাই অথরিটির হাই অথরিটির তরফে ত্রিপ্রা মথার প্রতিষ্ঠাকে ত্রিপ্রা মথার প্রতিষ্ঠাতা নেতাকে রোমান লিপি ইস্যুতে আশ্বস্ত করা হয়েছে বলে এই কথা জানিয়েছেন স্বয়ং প্রদ্যুৎ কিশোর সোমবার দিল্লিতে বসেই সামাজিক মাধ্যমে একটি ভিডিও বার্তায় তিনি এই তথ্য প্রদান করেছেন এবং প্রদ্যুৎ কিশোর স্পষ্টত জানিয়েছেন তবে রাজ্যের সরকারি সরাসরি স্টেটমেন্টের পরে শান্তিপূর্ণভাবে এই অবরোধ আন্দোলন প্রত্যাহারের পরামর্শ দিয়েছেন মথা নেতৃত্ব প্রদ্যুৎ কিশোর তবে তিনি বিশেষ করে উল্লেখ করেছেন যে রাজ্য সরকার স্টেটমেন্টের পরে যেন এই অবরোধ আন্দোলন প্রত্যাহার করা হয় তবে গোটা বিষয় সম্পর্কে সামাজিক মাধ্যমে যে ভিডিও তিনি পোস্ট করেছেন সেখানে কি বলছেন স্পষ্টত खुलू खा मेरे सबरासा लोगों को uh, मैं आज uh, दिल्ली से आपसे बात कर रहा हूं मैं दिल्ली आया था यहां में हाई लेवल टॉक्स चल रहा है और फ्रॉम दिल्ली मैं आपको uh, कुछ चीज बताना चाहता हूं सो so, आप लोग जहां भी हो कहीं भी हो आप मेरे स्टेटमेंट को थोड़ा सा गौर से सुनिए आप लोग के हित के लिए है ये दिस इज इन योर इंटरेस्ट एंड आई वांट यू टू जहां भी हो आप लोग uh, प्लीज एक मिनट दो मिनट निकालकर मेरे स्टेटमेंट को uh, प्लीज गौर से सुनिए मैं दिल्ली में हूं और यहां में uh, बात चल रहा है कम्प्लिकेटेड है लेकिन बात चल रहा है और हमने अपने पोजीशन में हमने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा है आपको मालूम होगा कि पिछले थोड़े दिन से ये टीबीएसई के चेयरमैन के स्टेटमेंट के बाद काफी तनाव रहा है मैंने हमेशा कहा कि यह ऑप्शन जो हमारे स्टूडेंट्स को रहना चाहिए कि वो अपने चॉइस में बांग्ला हो या रोमन स्क्रिप्ट हो उसमें अपना परीक्षा दे और ये हमारा पोजीशन रहा है और हमने अपने पोजीशन को पब्लिकली भी बोला है एक भाषा हमारा अस्तित्व से जुड़ा हुआ होता है एंड वी कैनॉट कॉम्प्रोमाइज फॉर अ फ्यूचर ऑफ आर नेक्स्ट जनरेशन तो uh, मैं आपको मैं जानता हूं कि आज पूरे त्रिपुरा में ब्लॉकेट चल रहा है रोड प्रोटेस्ट चल रहा है मैं आपको फिर से अपील करता हूं कि प्लीज भी शांति रखिए क्योंकि वायलेंस से जो हमारा अच्छा नाम है हमारे लोगों का अच्छा नाम है वो खराब हो जाएगा वायलेंस से कभी कुछ नहीं मिलेगा लेकिन एकता से कुछ मिलता है तो अभी अभी मेरे डियर स्टूडेंट्स ऑफ त्रिपुरा i want to give you some news the highest authority from the land and central authority ne mujhe aashwasan diya hai ki jaise pariksha chalta tha वैसे ही त्रिपुरा में परीक्षा होगा। students have the right to appear for exams in the language they want to write in छात्रों को कुछ प्रेशर नहीं दिया जाएगा कोई और लैंग्वेज लिखने के लिए जो वो लिखना नहीं चाहते हैं जैसे एग्जाम्स होता था पहले वैसे ही एग्जाम्स होगा और आपके पास फुल चॉइस है कि आप कौन से स्क्रिप्ट में लिखें यह बात मुझे हाइस्ट अथॉरिटी से मिल गया है अश्योरेंस और उन्होंने और एक चीज कहा है कि छात्रों के ऊपर कोई प्रेशर नहीं दिया जाएगा कोई गलत काम नहीं किया जाएगा और आपको जो भी स्क्रिप्ट में लिखना है ये आपके ऊपर है आप लिखिए अच्छे से पढ़िए और पास कीजिए ये स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से और गवर्नमेंट और उससे भी सेंट्रल लीडर्स की तरफ से भी मुझे अश्योरेंस दिया गया है तो मेरे प्रिय की माई लविंग एंड माई डियर थीपरासा स्टूडेंट्स मैं आपको अपील करना चाहता हूं कि उनको अपना ऑफिशियल स्टेटमेंट देने दीजिए क्योंकि जो मुझे एशोर किया गया है उनको भी बोलना पड़ेगा सिर्फ मुझे बोलने से नहीं होगा तो जब तक उनका ऑफिशियल स्टेटमेंट आता है तब तक आप लोग शांति से अपनी जगह में बैठिए और जैसे उनका स्टेटमेंट आता है जो मैंने आज बोला है उसके बाद पीसफुली आप अपना स्टर को खत्म कर सकते हैं लेकिन उनका स्टेटमेंट के लिए वेट कीजिए दूसरा बात यह मेरा जीत नहीं है यह एक पार्टी का जीत नहीं है यह कम्युनिटी का विक्ट्री है मैं इसमें टीएसएफ को আপনার শুনলেন মথা নেতৃত্ব প্রদ্যুৎ কিশোর দেব প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন কি বলেছেন সরাসরি তিনি ভিডিও বার্তায় তুলে ধরেছেন যে কেন্দ্রীয় এবং রাজ্য সরকারে ইতিবাচক সারা মিলেছে ওনার কাছে এবং সেক্ষেত্রে বলা যায় যে রাজ্য জুড়ে যে একটা প্রতিবাদী আন্দোলন তারা তুলেছিলেন বা বলা যায় সকাল থেকে যে আন্দোলন চলেছিল যার কারণে কিন্তু রেল পরিষেবা থেকে বিঘ্নিত হয়েছিল ছাত্রছাত্রীর পরীক্ষাও কিন্তু ইতিমধ্যেই স্থগিত রাখা হয়েছিল তবে গোটা বিষয় সম্পর্কে প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন তুলে ধরেছেন যে আগামী দিনে তাদেরকে আশ্বস্ত করা হয়েছে যদিও এখনো পর্যন্ত ভাবে কোনো বার্তা তাদেরকে দেওয়া হয় কিন্তু তার জন্য কিন্তু বলা হচ্ছে যে আন্দোলন যেন আহ সুপ্রীতিকর ভাবে যেন তারা আন্দোলন তারা প্রত্যাহার করে নেয় এনেছে ছোট্ট একটি বিজ্ঞাপন বিজ্ঞাপনগুলোতে সঙ্গে থাকুন